हो बोले तो केहू की आंख में काट देर गलत होता, लेकिन हमारे लिए कभी कैटरीना तो कभी रानी मुखर्जी लगती हो, रानी मुखर्जी लगती है। यही से कहला कि दिल का राज खोल दीजिए, प्यार का मीठा शरबत खोल दीजिए। आखिर कब तक इन लोगों को तड़पाओगे मुझे सपना जी, एक बार अपने मुंह से आएगा भी तो बोल दीजिए, एक बार बोल दीजिए, बुला दियो लेट गया। हेलो बहुत कुछ दादा पा लगी खाई तो हर का लगी दादा ऐसा ही कलिया को उसे मिल गया ना बताइए ना तो कहा तो अरे हे बेटा बेटा ना घूघर कनिया लेके आई बड़ी कहीं हम लोग के देखा देते ना तो हमार मिजाज टन आ जाता। हमने उनका कोई देख रहे तो कह दी ए तो के बुढ़ारी में ये खुलो का था ए हर हमार जवानी चरचरा छे राहुल चाचा ना लौका था। अरे हे बूढ़ी जब तू ना रहलू न हमके एगो गाना याद कौन गाना ये बुढ़ाऊ? अरे वो है झलक दिखला जा, झलक दिखला जा, एक बार आजा बूढ़ी आजा बूढ़ी तू ना रहेला तो हमके हाउ गाना याद आवेला तो बुढ़िया कैसे गाती है? आशिक बनाया अपने तेरे बिन और आई सलाई तेरे बिन पसंद आता तो बेहतर ना बजे वाला तो हमको कहे के पड़ी कि काली मुर्गी उजली हो जाए, अजय महफिल में बैठ के तालियां बजावे भगवान करे हो जाए। एक बार खजवाइए जो ताल बजाइए और एक खाना जोर